हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने नोकिया C12 प्रो एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो आपको इसके सॉल्यूशन के लिए सबसे पहले तो अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। ठीक है, मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। ठीक है, आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए, आपको ना ये आपको चेक करना है कि आपकी जो मोबाइल फोन का ब्लूटूथ है ना, ये आपका कहीं दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फोन का ब्लूटूथ जो है ना वो दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है, जिसके कारण हमारे मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती। ठीक है, अगर आपका ये कनेक्टेड है तो ब्लूटूथ को बंद कर देना है। ये भी आपको चेक करना है कि आपके फ़ोन का जो एयरप्लेन मोड है ये आपका कहीं चालू तो नहीं है। अगर ये भी आपका चालू है एयरप्लेन मोड, तो इसे भी आपको बंद कर देना है। और ये भी आपको चेक करना है कि आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा देना है। दोस्तों देखिए, इन 2-3 सेटिंग जो मैंने आपको बताई हैं, इन तीनों सेटिंग में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी ना, तो इससे आपके फ़ोन में से स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है ना? तो ये सेटिंग्स आपको बंद रखनी है। आपको इनको तभी चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, अदरवाइज़ फालतू के समय बंद करके रखना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो हमें कभी-कभार पता नहीं लग पाता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, इसके लिए आपको ना सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। ठीक है? इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो इसमें आपको जो है ना सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज में अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों अगला काम ये करना है। देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। दोस्तों होता क्या है ना कि हमारे फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन के स्पीकर में साउंड की आवाज़ की प्रॉब्लम आती है। ठीक है ना? तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है। ठीक है, अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं कोई भी, तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है ना सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने से पहले आपको 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ठीक है, तो ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए ना, सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, तो आपको करना है क्या है? देखिए, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसकी वजह से आपकी ये प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।